हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो? आपका अपना चैनल मेडिसिन में आपका स्वागत है। मैं आपका दोस्त मोनू मलिक लेकर हाजिर हूँ एक नई वीडियो। दोस्तों, वीडियो में हम आपको जानकारी देते हैं मेडिसिन के बारे में। मेडिसिन को किस प्रकार से लेना है, क्या इसका लाभ है, क्या साइड इफेक्ट है, किस पेशेंट के लिए है और किस प्रकार से इसका इस्तेमाल करना है। दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं, तो उसको देखने के लिए आप हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट्स करना बिल्कुल ना भूलें। और जो पास में घंटे का निशान है उसको दबाएं ताकि आपको हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। आप उसको अच्छी तरह से देख करके उसका अच्छी तरह से इस्तेमाल करें ताकि अपने आप को और अपने घर परिवार को स्वस्थ रख सकें। दोस्तों, जैसा कि सर्दियों का मौसम है, तो उसी के आधार पर हम आपको एक होने वाली जो ठंड से समस्या है उससे बचने के लिए जो खांसी होती है उस पर आपको एक नई मेडिसिन के बारे में बताएंगे, जिसका नाम कूका मुल्तानी कंपनी की जो सिरप है, पूर्णतः आयुर्वेदिक है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं कूका। दोस्तों, इसमें भी कई तरह की वैरायटी आती हैं, कोई हरी, कोई नीली, कोई चॉकलेटी और अन्य प्रकार की। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये हमारे हाथ में हरे रंग की कूका सिरप है। दोस्तों, ये कैसी भी खांसी हो, सूखी हो या जैसी भी आपकी खांसी हो, काली खांसी या ठंड से होने वाली खांसी, तो गले में खराश, उन सब के लिए बेहद ही बेहतरीन और अच्छी मेडिसिन है। दोस्तों, अगर आपको गले में एलर्जी होती है, उससे बार बार खांसी आती है, तो उसके लिए भी बहुत ही बेहतरीन और अच्छी मेडिसिन है। दोस्तों, पूर्णतः सबसे बड़ी बात यह है कि इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, क्योंकि ये पूर्णतः आयुर्वेदिक कंपनी द्वारा निर्मित है, मुल्तानी कंपनी। दोस्तों, इसकी बात कर लेते हैं इसके प्राइस की। इसके प्राइस 989 यानी कि 89 रुपये इसका प्राइस है, MRP। दोस्तों, आप इसको किसी भी मेडिकल स्टोर से प्राप्त कर सकते हैं। एक बार अगर आपका खांसी हो गई है तो इसको एक बार अवश्य लेकर, इसके लेने का तरीका हम आपको बताते हैं। आप खाना खाने के बाद सुबह शाम दो ढक्कन इसका जो कैप आते हैं उसको और गर्म पानी के साथ आप इसको अच्छी तरह से हिला करके ले, जैसा कि इस प्रकार से इसको हिलाना है और उसके बाद इसका इस्तेमाल करना है। दोस्तों, इस सिरप को आप बड़े छोटे किसी को भी दे सकते हैं। अगर आप छोटे बच्चे हैं तो उनके लिए आधे जो कैप है उसको आधा इस्तेमाल करना है। अगर उससे भी छोटे हैं तो उससे कम, डॉक्टर की सलाह के अनुसार इसका इस्तेमाल करें। दोस्तों, अगर आपको हमारी दी गई जानकारी अच्छी लगती है, हमारी वीडियो पसंद आती है, तो हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट्स करना बिल्कुल ना भूलें। और जो हमारी कमी रह गई है वीडियो में, हम आपको बता नहीं पा रहे हैं, या आप किसी भी मेडिसिन के बारे में आपको जानकारी चाहती है, तो हमें कमेंट्स करें और अपनी समस्या का समाधान तुरंत पाएं। इसी के साथ जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।